हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक आपके अपने चैनल ऑथेंटिक इंडियन कुक एंड ब्लॉग्स में। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ बीटरूट मिंट लीव्स रिफ्रेशिंग जूस रेसिपी। ये बहुत ही टेस्टी होता है और ये तो सभी जानते हैं कि बीटरूट हेल्थ के लिए कितना फ़ायदेमंद है। आप अगर वेट लॉस डाइट पर हो तब भी आप ये बनाकर ले सकते हो। मैंने विदाउट शुगर बनाया है, टेस्ट तो बहुत ही अच्छा होता है। एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा फ्रेंड्स। और मेरे चैनल पर जो नए हैं लाइक शेयर करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बेल आइकॉन के साथ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं जूस बनाना। हम यहाँ पर पहले फ्रेश बीटरूट्स को पील ऑफ करेंगे। देखिए इस तरह से। नेक्स्ट ग्रेटर की मदद से ग्रेट कर लीजिए, या फिर आप ग्रेट नहीं करना चाहते हो तो नाइफ की मदद से छोटे छोटे पीसेस में कट कर लीजिए। देखिए इस तरह से मैंने ग्रेट कर लिया है। इसका सलाद भी बहुत टेस्टी होता है। मैंने कुकुम्बर बीटरूट कैरेट का सलाद रेसिपी भी अपलोड किया है, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। अगर आपने नहीं देखा हो तो देखिएगा ज़रूर, हेल्थी सलाद रेसिपी। यहाँ पर हमने लिया है हिमालयन पिंक सॉल्ट, थोड़े से मिंट लीव्स, 1 लेमन जूस। नेक्स्ट जूसर में डालकर जूस बनाएंगे। अब हम जार में डालिए ग्रेटेड बीटरूट्स, मिंट लीव्स, 1/2 टीस्पून हिमालयन पिंक सॉल्ट, 1 लेमन जूस, 1/2 टीस्पून भुना हुआ ज़ीरा पाउडर, 1 ग्लास ऑफ वाटर। अगर आपके पास हिमालयन पिंक सॉल्ट ना हो तो आप ब्लैक सॉल्ट भी डाल सकते हो। हिमालयन पिंक सॉल्ट हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है, इसीलिए मैं अपने जूसेस में ऐड करती हूँ। देखिए मैंने जूस बना लिया है। अब एक स्ट्रेनर की मदद से हम स्ट्रेन कर लेंगे। फ्रेंड्स ये जूस हेल्थ के लिए तो बहुत ही अच्छा होता है, साथ में जो वेट लॉस डाइट पर रहते हैं उनके लिए भी ये रेसिपी बिल्कुल परफेक्ट है। देखिए फ्रेंड्स, अब ये हमारा रिफ्रेशिंग हेल्थी बीटरूट मिंट लीव्स जूस रेडी है सर्व करने के लिए। आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, इसका टेस्ट ज़रूर पसंद आएगा आप लोगों को। इस तरह से सर्व कर दीजिए। फ्रेंड्स अगर आप लोगों को मेरी ये रिफ्रेशिंग हेल्थी जूस रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक शेयर करिएगा, लाइक ज़रूर करिएगा, लाइक करना भूल जाते हो आप। सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को बेल आइकॉन के साथ। फिर मिलेंगे हम एक नई टेस्टी रेसिपी के साथ। अब मुझे इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़, टेक केयर, गुड बाय।